نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما، اللهم فقهنا في الدين، اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وَعَمَلًا مُتَقَبَّلًا، آمین یا رب العالمین. ساتھ ہی پھر ہم اپنی وہ دعا بھی ایڈ کر لیں جو کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ہمیں خاص طور پر اس رمضان میں انسینٹیو دیا ہے کہ ہم زیادہ سے زیادہ مانگیں اور اللہ تعالیٰ سے اپنی دعاؤں کو قبول فرمائیں. اللہم انت اجعل القرآن الکریم ربیع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء احزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اے ہمارے رب، قرآن کریم کو تو ہمارے دلوں کی بہار اور ہمارے سینوں کا نور اور ہمارے غموں کو دور کرنے والا اور ہماری پریشانیوں کو دور کرنے کا ذریعہ بنا دے، آمین یا رب العالمین. آج انشاءاللہ ہم نے جن آیات کے اوپر فوکس کرنا ہے خاص طور پر، وہ آیات جو ہے وہ کچھ ہمارے عمل سے ایسے متعلق ہیں جو ہمارے لیے بہت پسندیدہ ہے. وَيُطْعِمُونَ، اور وہ کھلاتے ہیں. کیا؟ الطعام، کھانا، یعنی کہ وہ کھانا کھلاتے ہیں. کیوں کھلاتے ہیں؟ عَلَى حُبِّهِ، اس کی محبت میں. یعنی کہ خود ایک سلف یہاں پر عَلَى حُبِّهِ میں، اللہ کی محبت میں. اس سے زیادہ بہتر ترجمہ یہاں پہ ہاں کی جو ضمیر ہے اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ کھانے کی طرف ہی واپس پلٹ رہی ہے، کیونکہ بہت سی تفاسیر میں، بلکہ ترجمہ بھی بعض جگہ پر ہی کر دیا گیا کہ وہ اللہ کی محبت میں کھلاتے ہیں. جبکہ یہاں پر جو ہمارے اسکالرز ہیں جنہوں نے بہت ساری آیات کو بہت ہی کہتے ہیں نا کہ اس کو سب طرف سے دیکھنے اور سمجھنے کے بعد جو ہے وہ ایک ڈسیشن پہ پہنچے ہیں، تو یہاں پر وہ کہتے ہیں کہ اللہ حبی میں ہاں کی ضمیر جو ہے وہ طعام کی طرف جا رہی ہے، یعنی کھانے کی محبت کے باوجود. یعنی کہ وہ کھلاتے ہیں لوگوں کو اور کھانے کی محبت بھی ان کے دل میں ہوتی ہے، اور یہ کیسے ہوتی ہے انشاءاللہ اس کو ہم آگے تفسیر میں دیکھیں گے. مسکین، ہم مسکین کو کھلاتے ہیں، اور مسکین کون ہوتا ہے اس کو بھی ہم آگے دیکھتے ہیں. وہ یتیمن، اور یتیم کو، و اسیرا، اور قیدیوں کو. ٹھیک ہے، اچھا، تو یہاں پر مسکینن جیسے بات ہو رہی ہے کہ مسکین کو کھلاتے ہیں، تو مسکین کون ہوتا ہے؟ مسکین بیسکلی مسکنت سے ہے. آپ نے قرآن پاک میں ہی پڑھا ہوگا، اللہ تعالیٰ نے بہت سی جگہوں پہ ذکر کیا ہے مسکنت کا، کہ اللہ تعالیٰ نے محتاجی اور مسکنت جو ہے مسلط کر دی بنی اسرائیل پر، کے کانٹیکسٹ میں آتی ہے والی آیت. تو مسکنت بیسکلی کیا ہے کہ ایسا شخص جو کہ کچھ بھی کرنے کے قابل نہ ہو، یعنی کہ اس کی کمزوری چاہے جسمانی ہو، ذہنی ہو، یا اس کے پاس دوسرے اور کاموں کے اندر وہ اتنا لگا ہو کہ اس کے پاس وقت نہ ہو، تو وہ کچھ اپنے لیے کمانے کے قابل نہیں ہے، کچھ جمع نہیں کر پا رہا اپنے لیے. جیسے قرآن پاک میں آتا ہے نا، وہ ان لوگوں کے بارے میں کہتے ہیں کہ جو لوگ اللہ کے دین کے کاموں میں لگے ہوئے تھے اور اصحاب صفہ میں جو ہے آخر وسلم کے سامنے موجود تھے اور خوب دن رات جو ہے اللہ کے دین کو سمجھنے اور خیر کا کام آگے پہنچانے اور جہاں فی سبیل اللہ میں حصہ ڈالنے کے لیے لگے رہتے تھے، تو ان کے بارے میں کیا آتا تھا کہ وہ ایسے ہی مسکین کی کیٹیگری میں داخل ہوتے تھے کہ جو اپنے گھروں سے جب آئے تھے تو وہاں پر ان کے پاس مال و دولت تھی، وہ وہاں پہ ویل آف تھے، مگر جب یہاں آ کر، جیسے کہتے ہیں نا کہ کسی جگہ آپ فار ایگزامپل آپ پڑھنے کے لیے جاتے ہیں، آپ پڑھنے کے لیے، بہت سے لوگ کراچی پڑھنے کے لیے آتے ہیں، بہت سے لوگ یہاں ملک سے باہر پڑھنے کے لیے جاتے ہیں، اور وہاں کہیں جا کر کے آپ جب ایک کہتے ہیں نا کہ غریب الملک ہو جاتے ہیں، اور وہاں پہ آپ کے پاس جو ہے وہ جو ہوتا ہے آیا ہوا وہ بھی بہت کم ہوتا ہے، یا بعض وقت خود آپ ارن کر رہے ہوتے ہیں تو بہت کم ہوتا ہے، تو ایسے میں کیا ہے کہ آپ وہاں پر غریب الوطن ہو جاتے ہیں، تو وہاں آپ کو جو ہے کوئی اس طرح مسکین کی کیٹیگری میں ڈال سکتا ہے، یا آپ کو کوئی اس طرح سے ہیلپ کر سکتا ہے، کوئی کھلا دے آپ کو، کچھ پلا دے آپ کو. تو بہرحال یہ ان کے بارے میں آتا ہے کہ اس طرح ان کے اوپر بھی خرچ کیا جا سکتا ہے، وہ بھی مسکین کی کیٹیگری میں. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن پاک میں خود ان کے بارے میں فرماتے ہیں کہ سیماہم فی وجوہہم، ان کے تم چہروں سے پہچان جاؤ گے مسکینوں کو، کہ مسکین جو ہیں وہ تم سے کہتے ہیں نا کہ وہ تمہارے پاؤں میں پڑ کر اور تمہارے پیچھے لگ کر سوال نہیں کریں گے، بلکہ تم خود ہی ان کے حلیہ حال سے، ان کے نشے سے، برخاست ان کی باتوں سے اندازہ لگا لو گے کہ وہ جو ہے واقعی ضرورت مند ہے، مگر وہ مانگتے نہیں اور سوال نہیں کرتے. پھر یتیم جو ہے وہ معاشرے کے وہ کمزور افراد ہیں
जिसके बारे में आता है कि यतीम में कौन आता है, यतीमी सिर्फ और सिर्फ जो है बुलूगत से पहले की होती है, यानी कि जो बच्चे बालिग नहीं होते वही जो है यतीम की कैटेगरी में आते हैं। यानी कोई जो है वो अब बालिग हो गया है, शादियां हो गई हैं लड़कियों की, और बहुत सारे मर्द हजरात भी अपने आप को कह रहे होते हैं बाहर जो है वो सवाल दराज करते हुए अपने हाथों को कि हम यतीम हैं, तो वो यतीमी जो है ना उसकी क्या लिमिट है कि वो बच्चा जो कि अपनी बुलूगत की उम्र तक नहीं पहुंचा बस वही यतीम है। क्यों? क्योंकि वो हेल्पलेस है इस वक्त, वो अपने लिए कुछ भी नहीं कर सकता, वो अपने लिए कमा नहीं सकता, वो अपने आप को फीड नहीं करवा सकता, तो इसलिए क्या है कि इस वक्त वो बच्चा जो कि हेल्पलेस है वो कमजोर तबका है माशरे का। ठीक है, इसीलिए यतीम के बारे में बात आई है यहाँ पर। यहाँ पर किसी बेवा की बात नहीं आई है, क्योंकि वो तो बालिग और आकल लोग हैं कि जो अपने लिए कुछ ना कुछ कमा सकते हैं, कर सकते हैं, अपने हाथों से कमाई कर सकते हैं, और यहाँ पर उन बच्चों की बात है कि जो कि अपने लिए कुछ भी नहीं कर सकते। फिर आप देखिए यहाँ पर तीसरी कैटेगरी जो है वो अल्लाह सुब्हान व तआला बता रहे हैं कि खाना खिलाने की असीर है। असीर बेसिकली असर से है, असर रस्सी को कहते हैं, यानी कि जो शख्स रस्सी से बंधा हुआ हो वो असीर कहलाता है। इसका मतलब क्या हुआ कि जो हम रस्सियों से बांधते हैं, जैसे कि आजकल तो रस्सियों से ज्यादा जंजीरों से भी बांध दिया जाता है, तो वो जो है वो असीर और कैदियों को इस तरह बांध दिया जाता है, तो जो बंधे हुए लोग होते हैं उनको बेसिकली असर कहते हैं। तो यहाँ पर कैदी मुराद है। ठीक है, आप रिसालत की कुछ उठाकर पढ़ें तारीख, तो वहां पर आपको मिलेगा कि पहले कैदियों को लोग अपने अपने घरों में रखा करते थे, बाकायदा कोई जेल खाने नहीं थे, लॉकअप्स नहीं थे, तो वहां पर कैदियों को जो है वो अपने घरों में ले जाया करते थे, घरों में बांट दिया करते थे कि आप अपने घरों में ले जाएं कैदियों को और इनकी देखभाल करना आपकी जिम्मेदारी है। जैसे आयशा रज़ी अल्लाहु अन्हा से एक बहुत खूबसूरत और मज़ेदार रिवायत भी मिलती है, एक दफ़ा उनके घर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैदी को भेजा कि इसकी देखभाल करना, तो वो कहती हैं कि वो थोड़ी सी वैसे बात यंग थी बहुत, और इतनी ज़्यादा उनको इस बात में परवाह नहीं थी कि वो कैदी जो भाग जाएगा भी, तो कहती हैं कि जब वो अपने किसी काम में मसरूफ हुई तो कैदी भाग गया, तो लोगों ने पूछा कि आपने कैदी भगा दिया, तो कहने की मुझे क्या पता कि वो भाग भी जाएगा, खैर वो पकड़ा गया बाद में। बहरहाल ये भी होता था, और साथ में ये भी होता था कि आप देखें कि वो कैदी जब इनके घरों में भेज दिया जाया करता था कि फला फला अपने घरों में इतने इतने कैदी ले जाएं जो कि रख सकते थे, जिनके पास घर में जगह थी या जो उनको खिला पिला सकते थे, तो उनके बारे में आप देखें तारीख कहते ना इंसानी तारीख हैरान हो जाती है इस बात में कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब उन कैदियों को उन लोगों के घरों में भेजा तो वहां उन घरों के अंदर कैदियों के साथ जो सलूक हुआ, सुभान अल्लाह, वो देखने के लायक था कि वहाँ आप देखें कि अरब के माशरे में जहाँ पर खुद गजाई किल्लत बहुत ज्यादा होती है, हर एक के पास बहुत ज्यादा जो है वो वेल ऑफ नहीं होते खाने पीने के लिहाज से, तो उसके बावजूद भी उन्होंने अपने आप को खाने से रोका मगर अपनी कैदियों को खाना पूरा खिलाया, खुद भले से कम खाया मगर कैदियों की जो है वो पेट को भरपूर भरा। इंशाल्लाह हम इसमें ये भी देखने वाले हैं आगे कि जो खाना खिलाया जा रहा है वो खाना खिलाना किस किस को है और किस किस तरह है इंशाल्लाह। अच्छा, अब आप देखें खाने का शौक किसको नहीं होता, आप में से कोई है जिसको कहे कि खाने का शौक नहीं है मुझे? बिल्कुल कोई नहीं कह सकता कि खाने का शौक नहीं है। क्यों? इसलिए कि खाने का शौक तो हम में से हर एक को होता है ना, खुसूसन आप देखें बच्चों को हर चीज खाना चाहते हैं, हर चीज उनको ट्राई करनी होती है, या बहुत से बच्चे ऐसे भी होते हैं जो कुछ भी ट्राई नहीं करना होता, उनको बस जो पसंदीदा चीजें खानी होती हैं और नापसंदीदा चीजें बिल्कुल मुंह में नहीं डालनी होती। जो छोटे बच्चे होते हैं जो हमारे काबू में आ जाते हैं उनको तो हम पकड़ धकड़ के भी ठूस देते हैं उनके मुंह में ताकि उनके जिस्म में कुछ तो सही चीजें उनके अंदर भी पहुंच जाए, क्योंकि वो तो चूजी होते हैं ना, मुझे ये नहीं खाना, मुझे ये नहीं अच्छा लगता, और माँ होने की ऐसे से हमें पता होता है कि किसमें क्या फायदे से। अभी हम बात कर रहे थे कि न्यूट्रिशनिस्ट जो है वो किस तरह बताते हैं कि किस डाइट के अंदर क्या क्या चीजें मौजूद हैं और बच्चों को क्या क्या देना चाहिए। ठीक है, अच्छा, उसका मतलब है कि खाने का शौक हर एक को है, जो खाना चाहता है वो खा लेता है, जो नहीं खाना चाहता उसको हम जबरदस्ती खिला देते हैं। तो उसका मतलब है खाना हम सबको अच्छा लगता है और खाने की मोहब्बत भी है, और वो भी आपने सुना होगा बहुत से लोगों के बारे में नहीं आता कि वो जीने के लिए नहीं खाते बल्कि खाने के लिए जी रहे होते हैं, तो ऐसे भी तो लोग हैं ना जिनका कुछ इनका मतमा नजर ही खाना होता है,
कि सुबह से उनको फिक्र होती है कि नाश्ता क्या मिलेगा, फिर दोपहर में खाना क्या पकेगा, उसके बाद फिर रात में क्या मिलेगा, और पूछते रहते हैं आज क्या पकाया है। उनका सवाल जो है, उनका इंटरेस्ट शो कर रहा होता है उनको खाने से कितनी रग़बत है, कितना इंटरेस्ट है उनका। इसी तरह आप देखिए, अगर कोई शख्स फूड बिजनेस में है, खाने के कारोबार में है, तो आप देखते हैं कितना कामयाब है ये। और खुसूसन आज इस कराची जैसे शहर में आप देख लें या वर्ल्ड वाइड भी देख लें, तो मेरा नहीं ख्याल कि खाने का बिजनेस कहीं पर भी चौपट होता होगा, बल्कि हर जगह खाने का बिजनेस जो है वो बहुत ही फ्लरिश करता होगा। क्यों? इसलिए कि आप देखें, खाना एक ऐसी नीड है, एक ऐसी जरूरत है हम सबकी, कि उसके बगैर तो हमारा गुजारा ही नहीं है। तो फूड का बिजनेस कितना कामयाब तरीन बिजनेस है, और खासतौर पर स्ट्रीट फूड जो कि हम सबकी बड़ी कमजोरी है कि कहीं से हमें ये मिल जाए, और कितने चटपटी चीजें जो हम कहते हैं ना कि जो मुंह का जायका बदल के रख दे, तो हमें वो चीजें बहुत पसंद होती हैं। और रूखी फीकी चीजें तो हम घर में खा खा के बोर हो ही जाते हैं, और इसीलिए हम घरों से बाहर निकल के जाते हैं। और ऐसे तमाम स्ट्रीट फूड्स पे आप जाके देख लें तो रश इतना होता है कि दिल डरने की जगह नहीं होती आपको। अब टेबल नहीं मिलती, बाजार तक चेयर्स नहीं मिलती आपको, वहां पर बारी का इंतजार करना पड़ता है आपको वहां पर। तो क्या है बेसिकली कि ये फूड ही है जिसका बिजनेस दुनिया में कामयाब तरीन बिजनेस है। आप देखते हैं उसमें प्रॉफिट है, और इतना उसमें अर्न कर लेते हैं आप कि आप फटाफट जो है वो एक से दूसरी दुकान, दूसरी से तीसरी दुकान, और बाकायदा अपनी फूड चेन शुरू कर देते हैं। ऐसा ही है ना, सब एग्री कर रहे हैं ना मेरी बातों से? अल्हम्दुलिल्लाह। तो इसका मतलब ये हुआ क्योंकि इंसान की ये जरूरत है और इंसान इसके बगैर रह नहीं सकता, तो इसलिए आप देखें इसके ऊपर इंसान अपना सबसे ज्यादा माल खर्च करता है। ऐसा ही है ना, आप कभी ग्रोसरी लेने के लिए गए हो, अगर जैसे सभी जाते होंगे, चाहे वो छोटी से छोटी चीज भी लेने जाते हो, अगर ग्रोसरी स्टोर्स में जब जाकर देखें आप और लोगों का ट्रॉली भरना देखें, और ट्रॉली जो है वो लंबी लंबी कतारों में खड़े होते हैं जब अपने अपने हिसाब किताब के लिए, तो घंटों लग जाते हैं वहां पे। तो आप देखें कि लोग किस तरह शॉपिंग कर रहे होते हैं, कैसे घर की तमाम चीजें उठा रहे होते हैं। तो सबसे ज्यादा माल वहां पे कितने थाउजेंड्स में बिल बन रहा होता है हर एक का, और लोग बड़े आराम से दे के जा रहे होते हैं। क्यों? क्योंकि ये तो घर का ही खाने पीने का सामान है ना, ये तो जरूरी है ले जाना। इसका मतलब क्या हुआ कि हम अपना बेशतर माल जो है, ये अपने माल का बहुत बड़ा हिस्सा जो है खाने पीने पर खर्च करते हैं। ठीक है, फिर आप देखेंगे ना सिर्फ ये कि हमें इस माल से या इस खाने से मोहब्बत है, हम इसमें अपना माल खर्च भी करते हैं, बल्कि बाज़ औक़ात ये खाने तो बहुत कीमती भी होते हैं। जैसे आप आज अगर रेसिपीज देखें, जैसे कि मेरी अम्मी कहती हैं कि टीवी पे जितने भी लोग रेसिपीज बताते हैं, इतनी महंगी रेसिपीज बताते हैं कि एक चीज़ को पकाने के लिए बाहर से हजारों का सामान लेकर आओ और उसके बाद घर में कोई चीज़ जो है वो पकेगी। तो क्या खाना बहुत कीमती भी होता है ना, और कीमती चीजें तो हम कहाँ लोगों को ऑफर कर रहे होते हैं। जैसे कि अगर हमने कभी किसी ऐसी फूड चेन्स में जाके खाना खाना है, तो वहां पे तो हम नहीं लोगों को बुलाएंगे कि चलो सब के सब चलते हैं, हम सब वहाँ खा कर आते हैं, बल्कि हम चाहेंगे हम ही चंद छोटी सी फैमिली चली जाओ, खा कर आ जाए, किसी को पता भी ना चले, सिवाय फेसबुक पे जहाँ पर हमने डाल दिया हो कि हम तो फला जगह पे बैठ के फला चीज खा रहे थे। तो अब देखिए कीमती भी होता है खाना, इसकी वैल्यू है, वैल्यूएबल चीज है ये। फिर आप देखिए इसके अलावा खाना पकाना मुश्किल काम भी है, यानी एक तरह का ये हर्डल भी है। और बहुत सारी हमारी घरों में जो जंगे हैं ना, वो इसी नाम पर होती हैं कि आज खाना कौन पकाएगा, ये घर में खाना किसने पकाना है, या आज खाने में क्या पकेगा। लोगों की च्वाइस अलग होती, कोई कहता है ये, कोई कहता है वो, और उसके बाद हमें लगता है कि ओहो ये तो झगड़ा पड़ जाने वाला है, चार चीजें तो नहीं पक सकती, किसी एक की ही मर्जी फॉलो करनी पड़ेगी। और ना सिर्फ ये कि जो न्यू लर्नर्स हैं या बिगनर्स हैं, तो उनके लिए भी कितना मुश्किल काम है, और जिनको शौक ही नहीं है पकाने का, उनके लिए तो इंतहाई मुश्किल काम है कि खाना पकाना है, क्योंकि उसके लिए पहले उनको रेसिपीज ढूंढनी पड़ेंगी और उसके बाद फिर उनको फॉलो करना पड़ेगा, तो ये भी एक और मुश्किल काम है। फिर आप देखें कि ना सिर्फ खुद खाने की मोहब्बत है, यानी कि बहुत से लोग ऐसे हैं जो लोगों को खिलाने की मोहब्बत रखते हैं। और आपने अपने इसी शहर में देखा होगा कि बहुत से लोग खाना पका के दूसरों को खिला रहे हैं और बहुत खुश होकर खिला रहे हैं,
और खिलाकर जो है वो बहुत मुतमईन है कि हमने कुछ अच्छा कर दिया। और ऐसे बहुत से नाम हमें अपने शहर में मिल जाएंगे कि जो बहुत ही अच्छे तरीके से, वेल मैनर्ड तरीके से लोगों को बिठाते हैं, अच्छा सा खाना खिलाते हैं और बहुत अच्छा सा खाना उनके घर के लिए भी लोगों को दे देते हैं, जो लोग घर भी ले जाते हैं अपने। फिर आप देखें कि बाज़ औक़ात हम वो खाना तो खिलाते हैं लोगों को जो खाना हमें पसंद नहीं होता, यानी कि कुछ पका ऐसा जो हमें पसंद नहीं आया, तो हम क्या करते हैं वो हम खाना उठा के किसी और को दे देते हैं। चलिए अल्हम्दुलिल्लाह ये भी करना चाहिए, उस खाने को डस्टबिन में डालने से बेहतर है या फेंकने से तो बेहतर है कि कोई इंसान उसको खा ले। और चलिए बाज़ औक़ात इंसान कोई नहीं खाना चाह रहा ऐसी कोई चीज़ है, तो हमारे यहाँ बहुत से जानवर हैं जो इस किस्म की चीज़ें खा लेते हैं, क्योंकि मुझे नहीं समझ आती कि हमारे यहाँ अल्लाह ताला ने इतनी मखलूक हमें दे रखी है आसपास में, उनकी भी तो गज़ा का सामान कुछ ना कुछ हमारे ज़रिए ही होता है, तो उनको भी खिला सकते हैं। तो यहाँ जो हम बात कह रहे हैं ना कि अच्छा खाना, यानी कि वो खाना तो हम खिला देते हैं लोगों को कि जो बाज़ औक़ात हमें खुद पसंद नहीं होता और हम लोगों को बहुत आसानी से लोगों को दे देते हैं, मगर बाज़ औक़ात हम बहुत अच्छा खाना जो हम खुद खाते हैं वो हम लोगों को खिलाना चाहते हैं, जो हमें पसंद होता है हम वो लोगों को खिलाना चाहते हैं कि मैंने ये बनाया था, मुझे ये बहुत पसंद है, मैं चाहती हूँ कि आप भी इसको खाएं और आप भी इसको शेयर करें। इसलिए हम खाने की ख्वाहिश रखने के बावजूद भी, खाने से मोहब्बत रखने के बावजूद भी अपने साथ ऐसे लोगों को शेयर करते हैं कि जिनको हम समझते हैं कि हाँ इनके साथ तो शेयरिंग करनी चाहिए। अब वो ख़ास तौर पर हमने कुछ कैटेगराइजेशन कर ली है किन लोगों के साथ हमने क्या शेयरिंग करनी चाहिए, किनको हमने बहुत अच्छा खाना शेयर करना चाहिए और किनको जो है हमने थोड़ा सा बासी या थोड़ा सा जो है वो ऐसा खाना जो हमें पसंद नहीं वो शेयर करना चाहिए। बहरहाल हम दोनों तरह की शेयरिंग कर सकते हैं, कभी वो भी और कभी ये भी, ताकि हम हर कैटेगरी के अंदर अपना हिस्सा तो ज़रूर डाल दें। अच्छा फिर आप देखें कि यहाँ पर जिन लोगों को खाना खिलाने की बात हो रही है, मिस्कीन को, यतीम को, कैदी को, या ऐसे गुलामों को, या ऐसे मेड्स को जो अपने घरों में खाने पीने का अहतमाम नहीं कर पाते या इतना कमाते ही नहीं है कि जो अपने घरों में खाना बना सके, क्या उनके पास अपने घरों में खाना पकाने का टाइम ही नहीं है कि वो सारा दिन काम करते हैं और सिर्फ जब जाते हैं तो थके हारे होते हैं तो उनका खुद का दिल नहीं होता पकाने का, तो ऐसी सूरत में हम उन्हें भी दे सकते हैं। ऐसे माशरे के तमाम लोग जो खाना पकाने, खाने और इसकी तमाम चीज़ों के साथ कोई मीन्स ही नहीं रखते, उन तमाम लोगों के साथ भी अपना हम खाना शेयर कर सकते हैं। क्यों? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि खाना खिलाना अफजल अमल है। हतुमा रदी अल्लाह वन से रिवायत है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अफजल अमाल में से वो है नंबर एक किसी मोमिन को खुशी देना, और कोई ऐसे कमजोर मोमिन है जिनका सतर, जिनको ढांकने के कपड़े नहीं है, उनका सतर ढांप देना, या फिर यह कि किसी की भूख को सैर कर देना। यानी कि तीन अफजल अमाल हो गए कि कोई शख्स जो है किसी को खुश कर दे, अच्छी बात करे। अब ये नहीं कि जोक सुनाना शुरू कर दे और जोक सुना के हंसाना शुरू कर दे, हंसाना मुराद नहीं है यहाँ पे, खुश करना मुराद है। अब देखिए खुश करने में और हंसाने में बहुत फर्क है, बाज़ औक़ात हम ऊट पटांग हरकतें करके लोग हंसा देते हैं, मगर हम खुश नहीं कर रहे होते लोगों को, हंसना खुशी की अलामत नहीं है। खुश होना का मतलब उसको सेटिस्फाई कर देना किसी चीज से। बाज़ औक़ात आप देखें हम किसी को खुशखबरी सुनाते हैं तो वो भी तो खुश हो जाता है ना, तो अच्छी ग्लैड टाइडिंग्स देना भी तो खुशी की खबर है, तो हम ऐसी भी कर सकते हैं। उमर हमारे तो लोग एक दूसरे को खाली बुरी बुरी खबरें दे रहे होते हैं, या हम बुरी बुरी खबरें ज्यादा शेयर करते हैं ना, यानी कि हमारी ज्यादातर जो खबरें होती हैं वो इस तरह की होती हैं और हम खुशी की खबरें कम शेयर कर रहे होते हैं। इसलिए खुश करना भी जो है वो बहुत ही अफजल अमल में से है और एक बहुत ही अच्छा सा अमल है अगर हम लोगों को खुश कर दें। और छोटे छोटे तरीके से खुद ढूंढें हम कैसे खुश कर सकते हैं लोगों को। इसके अलावा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये भी फरमाया कि या तो ये किसी की भी जरूरत पूरी कर दो, ये बेहतरीन अमल में से है, कोई जरूरत भी पूरी कर देना। किसी के खाने पीने की जरूरत है, या किसी को कपड़े की जरूरत है, किसी को कोई और हेल्प की जरूरत है, या किसी को किसी और तरह की जरूरत है, उसकी कोई भी जरूरत पूरी कर देना जो है वो एक बेहतरीन अमाल में शुमार होती है। हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि यकीनन जन्नत में ऐसे बाला खाने हैं जिनका अंदरूनी हिस्सा बाहर से नजर आता है और बैरूनी हिस्सा अंदर से नजर आता है। तो एक देहाती ने पूछा कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये किसके लिए होगा, यानी किसको मिलेगा ये इतना खूबसूरत जन्नत के बाला खाने।
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ اس کے لیے ہے جو اچھی بات کرتا ہو, یعنی کہ حسن کلام, اچھی باتیں. ابھی جب بات ہوئی نا ہمیں خوش کر دینے والی باتیں, تو یہ خوش کر دینے والی باتیں بھی تو ہو سکتی ہیں نا, تو خوش کر دینے والی باتیں, اچھی باتیں. اور جو کھانا کھلائے, یعنی کہ یا تو یہ کہ بہت اچھی باتیں کرے, حسن کلام کرے, اپنی زبان میں اچھے الفاظ ایڈ کرے, لوگوں کو جو ہے وہ خوشخبریاں دے, اور ساتھ میں یہ کہ بہت سی اپنی لینگویج کی جو خرابیاں ہیں وہ دور کر لے. اچھی باتیں ہم کسی کے ساتھ بھی کر سکتے ہیں, اس میں کوئی بھی مسلم نان مسلم اور اس کے اندر کوئی بھی چھوٹا بڑا کی تمیز نہیں ہے, بلکہ ہمیں اچھا اخلاق والا ہونا ہی ظاہر کرتا ہے کہ ہم اچھی باتیں کرنے والے ہوں. اور دوسرا یہ کہ کھانا کھلانے والا, یعنی کہ جنت کے بالا خانے کس میں مل رہے ہیں, جو اچھی باتیں کرتا ہو اور کھانا کھلاتا ہو. چلیں ابھی اس پہ بات کرتے ہیں انشاءاللہ کہ ہم کیسے ان کھانا کھلانے والوں میں شامل ہو سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اچھا کھانا کھلانے والا ہو اور جب رات کو لوگ سو رہے ہوں تو وہ اللہ کے لیے نماز پڑھتا ہو, یعنی کہ تین کوالٹی کسی شخص میں ہوگی تو جنت کے بالا خانے اس کو مل جائیں گے. اس میں کیا ہے کہ اچھی بات کرتا ہو, وہ لوگوں کو جو ہے کھانا کھلانے والا ہو, اور رات کے وقت نماز پڑھنے والا ہو. ٹھیک ہے, پھر آپ دیکھیں کہ جنت واجب کرنے والا کام جو ہے وہ ہمیں یہ بھی نظر آتا ہے, پھر اس کے علاوہ کچھ اور بھی ہے. ہانی بن یزید نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا مجھے کوئی ایسی چیز بتا دیں کہ میرے لیے جنت واجب ہو جائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حسن کلام اور کھانا کھلانے کو لازم پکڑ لو, یعنی کہ حسن کلام یعنی کہ اچھی باتیں کرنا, وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا, لوگوں سے اچھی باتیں کیا کرو, اور کھانا کھلانے کو لازم پکڑ لو, یعنی کہ جنت میں جانا چاہتے ہو تو اچھی بات کیا کرو اور کھانا کھلا دیا کرو. اب دیکھیں مال کو کمانا کوئی مشکل کام ہے, اچھی باتیں نہیں کرنی آتی ہمیں, ہم نہیں کر سکتے کیا, اور ہم کھانا نہیں کھلا سکتے لوگوں کو, یا ہمیں کھانا کھلانا مشکل لگتا ہے لوگوں کو. ہم دیکھتے ہیں اس کے بعد اس کے اندر کہ کھانا کھلانے میں اور کیا کیا چیزیں آتی ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے بہترین وہ ہیں جو کھانا کھلانے والے ہیں. یعنی کہ اب دیکھیں کھانا کھلانے والے, یعنی کھانا کھلانے والے جو ہیں وہ کھانا پہلے پکائیں گے بھی, اور اس کے بعد اس کو سرو بھی کریں گے, اس کے بعد لوگوں کو اچھے سے کھلائیں گے بھی, اور کھلانے کے دوران کسی کو جو ہے برا بھلا بھی نہیں کہیں گے, اور کھلانے کے بعد جو ہے وہ کوئی احسان بھی نہیں جتائیں گے کہ لو کھلا دیا نا ہم نے تمہیں, پکا دیا نا سب کچھ تمہارے لیے, کھاؤ. خیر ایسی لینگویج بھی ہم نے یوز نہیں کرنی اپنے کھانا کھلانے کے لیے, بیکاز کہ ہم اپنے کھانا کھلانے کے اجر کو ضائع نہیں کرنا چاہتے اپنے برے کلام کے ساتھ. ٹھیک ہے, اسی طرح آپ دیکھیں جہاں کھانا کھلانے پر ثواب ہے, جہاں کھلانے پر اجر ہے, وہی پلانے پر بھی اجر ہے. اور ہم کھانا پینا دونوں ساتھ استعمال کرتے ہیں عموماً, کہ کھاؤ پیو, یا کھانا پینا کھلانا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا, ہر پیاسی جان کے ساتھ ہمدردی کرنے میں اجر ہے, کسی کو پیاس لگی ہو اس کو پانی پلا دے اس میں بھی اجر ہے. اچھا پھر آپ دیکھیں کھانا کھلانے کا ایک اور پہلو جو ہمیں کیا ملتا ہے, جیسے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم جو بھی کھجور کا ایک ٹکڑا کسی کو دیتے ہو یا کسی کو ایک لقمہ بھی تم کھلاتے ہو, تو اللہ سبحانہ تعالیٰ تمہارے لیے اس لقمے کو یا اس کھجور کے ٹکڑے کو قیامت کے دن احد کے پہاڑ کے جتنا کر دے گا. اس کا مطلب کیا ہوا کہ فوڈ جو ہے جو ہم کھلا رہے ہیں وہ گرو کرتا ہے. ہم سمجھتے ہیں کسی نے کھا لیا, کھا کے ضائع ہو گیا, مٹی میں مل گیا, نہیں, اس کی ظاہری حالت تو کھا کے مٹی میں ملانے والی ہے, مگر اس کی جو معنوی کیفیت ہے وہ کیا ہے, کھانے کے بعد اس کھانے کو سٹور کر لیا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنے پاس سٹور کر لیا, جس کو وہ بڑھا رہا ہے مسلسل, گرو کر رہی ہے وہ چیز مسلسل. اور گرو کرنے کی مثال کیسے آپ دیکھ سکتے ہیں, اس سے نباتات ہیں, آپ بیج ڈالیں زمین پر تو کیا کرتے ہیں نباتات گرو کر جاتی ہیں. یہ حیوانات میں سے آپ کسی بکری کے بچے کو پالتے ہیں تو پھر وہ بکری بنتی ہے, پھر وہ بچہ دیتی ہے تو پھر وہ بھی گرو کر جاتی ہے. اسی طرح آپ کھجور کی گٹھلی جو ہے اگر آپ مٹی میں ڈالیں تو کیا کرتا ہے, کھجور کا ایک درخت بن جاتا ہے جس میں پھر کتنی کھجوریں نکلتی ہیں بعد میں, بے شمار, اور کب تک پتہ نہیں کب تک نکلتی رہیں گی, کتنی عمر ہے اس کھجور کے درخت کی, وہ 100 برس بھی ہو سکتی ہے. تو اس کا مطلب کیا ہوا کہ ایک جو فوڈ ہم دے رہے ہوتے ہیں وہ گرو کر رہا ہوتا ہے, وہ بڑھ رہا ہوتا ہے. تو انسان جو بھی کچھ خرچ کر رہا ہوتا ہے وہ اس کا سلسلہ بڑھتا ہی چلا جاتا ہے, اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پاس کتنا گرو کر جاتا ہے, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جیسے کوئی گھوڑے کے بچے کو پالتا ہے اور وہ گھوڑے کا بچہ جوان ہو جاتا ہے,
जैसे ओहद की पहाड़ के बराबर लुकमा हो जाता है, ठीक है। उसका मतलब क्या हुआ कि जो कुछ भी हम खिला रहे हैं यहाँ पर, जाहिरी तौर पर वो हमें लग रहा है कि वो खा पी के खत्म हो गया, मगर मानवीय बात क्या है इसके अंदर कि अल्लाह सुभान तआला ने अपने पास आपका वो अजर एज इट इज महफूज करके उसको ग्रो करने के लिए छोड़ दिया। लेकिन दुनिया में तो आप देखें वो ग्रो नहीं कर रहा, मगर अल्लाह ताला के पास वो जो आपका अमल था वो ग्रो कर रहा है, वो बढ़ रहा है, डे बाई डे बढ़ रहा है, और बढ़ते बढ़ते इतना हो जाता है जैसे कि उहद का पहाड़ इतना बड़ा हो जाता है, ठीक है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है हमें इस हदीस से यही बताया कि छोटी से छोटी जो चीज़ हम लोगों को दें उसको भी देने से कभी भी ना कतराएं, क्योंकि अल्लाह सुभान व तआला ने वो जो हमें देने के लिए कहा है उसकी वजह क्या है कि हम उसको देते हैं और अल्लाह उससे खुश हो जाता है। मुजाहिद कहते हैं कि अल्लाह ने उनके दिल की बात जान ली है, यानी कि अबरार के दिल की बात जान ली है कि वो अल्लाह की मोहब्बत में खिलाते हैं और माल की मोहब्बत होते हुए भी खिला रहे होते हैं। और आप देखें ना, सबसे बड़ा रिस्क देने वाला तो अल्लाह ताला की जात है, और वो कैसी जात है जो सबको ही रिस्क जो है वो दे रही होती है, ना सिर्फ एक इंसानों को बल्कि जानवरों को दे रही होती है, और हर एक को उसकी पसंद के मुताबिक दे रही होती है। जैसे हम कहते हैं ना कि शक्कर खोरे को शक्कर मिल जाती है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि हर एक को उसकी पसंद के मुताबिक रिस्क मिल जाता है, जो वो खाना चाहता है उसको वही मिल जाता है। तो आप देखें कि किस तरह हम सिर्फ अपने खाने पीने पर ही अगर गौर कर लें, ये किस तरह हमारे हाथों में हमारी प्लेटों में आता है। और आप देखें आज इस पे साइंस इतनी रिसर्च करती है और साइंस इतनी इसमें जो है वो कितने सारे ऐसे एनालॉजीज एंड मेटाफोर्स निकालती है कि किस तरह हमारे अंदर शुक्र पैदा होगा। अगर हम ये देख लें कि एक जो फूड हमारी प्लेट में हमारे सामने रखा होता है वो कितने स्टेजेस से गुजर कर हम तक पहुंच रहा होता है। एक अगर रोटी हमारी प्लेट पर मौजूद है या चावल के दाने बन के बिरयानी हमारे टेबल पे मौजूद है, तो वो जो है वो कितनी स्टेजेस से गुजर कर वो हमारे पास आई है, और क्या हमने कभी अल्लाह ताला का शुक्र इस तरह से अदा किया है कि अल्लाह आपने खाने के लिए मुझे ये दिया और इसके लिए इतने सारे अवामिल और अनासर को जमा कर दिया। कि कोई फूड उगा रहा है, कोई उसमें से तोड़ कर ला रहा है, कोई जो है उसको जो है वो पीस कर लाता है, कोई इसको सफाई करके छान छून के लेकर आता है, और कोई जो है उसको साफ सुथरा करके मार्केट में लेकर आता है, फिर हम उसको खरीदते हैं अपने घर लेकर आते हैं, और फिर घर लाने के बाद भी वो रॉ मटेरियल है वो आप ऐसे नहीं खा सकते, उसमें भी हम में से कोई अपना हिस्सा डालता है कि उसको हम पकाते हैं, रोटी बनाते हैं, चावल पकाते हैं, और उसके बाद बिरयानी बनती है तो फिर वो टेबल पर आती है। अब देखिए कितने सारे लोग सिर्फ एक आपकी टेबल पे खाना पहुंचाने के लिए लग जाते हैं, और क्या हम उसको खाने के बाद उतना शुक्र अदा करते हैं जितनी मेहनत से ये खाना हमारी टेबल पे पहुंचा होता है, और क्या हम उतनी ज्यादा अल्लाह ताला के शुक्रगुजार होते हैं कि अल्लाह ताला मैंने तो ऐसी कोई बड़ी बड़ी दीन की खिदमात नहीं दी है, ऐसे कोई बहुत बड़े नेकियों वाले काम नहीं किए हैं कि मेरे लिए इतने सारे लोग लग गए हैं कि मुझे खाना मिल जाए। सुभान अल्लाह, आप देखे ना कि अल्लाह ताला हमारे लिए कितने सारे वसाइल जमा कर देता है कि हमारी टेबल पे हमारे हाथों में खाना आ जाता है, और हम खाना खाने के बाद क्या करते हैं, कितना खाना हम खाते हैं और कितना खाना डस्टबिन की नजर करते हैं, कितने खाने में हम नखरे कर रहे होते हैं, ये नहीं खाना और वो नहीं खाना, आज अच्छा नहीं पका, आज मजे का नहीं पका। इसी खाने पर तो दुनिया आप देखे लड़ रही है, इसी खाने के लिए तो आज दुनिया में सारे गलत काम हो रहे हैं, और हम इसी खाने के ऊपर इतनी तनकीदें कर रहे होते हैं, जबकि ये हमारी क़याम ज़िंदगी का जरिया है, तो हमें इस खाने को भी हक देना चाहिए, खाने को भी हक दें, खाने अब तक पहुंचाने वाले को भी हक दें कि जिसने आपकी प्लेट तक पहुंचाया है ये खाना, ठीक है। फिर आप देखिए कि इस्लाम की खूबसूरती भी हमें इस वजह नजर आती है, जैसे कि खाना खिलाने के बारे में कि अल्लाह सुभान तआला ने हमारी बहुत सारी ऐसी जो हमें टर्म्स दे दी हैं जिनमें हम लोगों को खाना खिलाते हैं, वो भी हमें दीन के अंदर ही दे दी है। जैसे ज़कात हमें मिल गई है, ज़कात अपने माल का एक्स्ट्रा निकालो और लोगों के साथ शेयर करो, तो फिर क्या है, लोगों के घरों में खाना पहुंचेगा उससे। कल हम नज़र की बात कर रहे थे, नज़र पूरी ना की तो कफ़ारा अदा करना पड़ेगा, कफ़ारे में क्या होता है, मिस्कीनों को खाना खिलाना रोज़े का कफ़ारा है। तो बहुत सारे कफ़ारे जो हम किसी भी दीन की किसी रिचुअल को प्रॉपरली फॉलो नहीं करते
तो वहां पे जब हम कफारा देते हैं तो वो कफारे में भी सबसे टॉप ऑफ द लिस्ट क्या है, लोगों को खाना खिलाना। तो हम लोगों को खाना खिलाने वाले बन सकते हैं। फिर नजर के जरिए जो लोग नजर मान लेते हैं कि इतने गरीबों को इतने मिस्किनों को खाना खिलाऊंगी ये खिलाऊंगा, तो फिर क्या होता है उन लोगों को खाना खिलाने वाले भी हम बन जाते हैं। और आपने देखा हो कितने होटल्स के बाहर, कितने चाय खानों के बाहर बाकायदा लोग बैठे होते हैं वहां पर इंतजार में कि यहाँ पर कोई हमें खाना खिलाएगा। और आप सब भी देखते होंगे जब बाहर निकलते होंगे, आपकी निगाह भी पड़ती होगी और नहीं पड़ती तो देखा करें ताकि आपको अंदाजा हो कि बहुत से लोग जो है वो खामोशी से चाय वालों को या फिर माजुका दिए रोटी बनाने वालों को बाकायदा पैसे दे के चले जाते हैं। कि आपके पास बहुत से लोग ऐसे आएंगे जो रोटी खरीदने के पैसे नहीं रखते होंगे, आप उनको मेज से रोटी दे दिया कीजिएगा और रोटी सालन बाजुकात लोग बांट रहे होते हैं। इसी तरीके से होटल्स में कोई नहीं पता किसी को कि कौन दे रहा है कौन नहीं दे रहा, वो बस जो आ रहे होते हैं उनको कहते हैं कि ये जी आपका हिस्सा था आप ले जाए। सुभान अल्लाह, बहुत ऐसा होता है। इसी तरह सदकात की हमें अल्लाह ताला ने कुरान पाक में बहुत जगह जगह जो है हमें इसका इंसेंटिव दिया कि सदका डालो अल्लाह के लिए जो है अपना माल खर्च करो। और उसके लिए अल्लाह ने क्या फरमाया कि वो एक दाना जो तुम जमीन में डालते हो वो 100 दाने और उसके बाद 7 बालियां और 7 बालियों में 100-100 दाने यानी कि 700 दाने बन जाते हैं। ठीक है, तो आप देखिए इसी तरह हम अभी रमजान में है, रोजे में है और एंड ऑफ द रोजा हम ईद से पहले फितराना अदा करेंगे। ये भी ये लोगों को खाना खिलाना, लोगों के घरों में खाना पहुंचाना। अल्लाह ताला ने जो भी हमें दीन की छोटी छोटी रिचुअल्स दे रखे हैं जिसमें वे आउट ने दे रखा है हमें ताकि हम अपना माल लोगों के साथ शेयर करें, क्योंकि शेयरिंग द फूड इज वेरी इंपॉर्टेंट। तो हम जो शेयर करेंगे अपने फूड को तो अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं उसमें बहुत सारे खाने ही हैं जिसको हम खिला रहे हैं लोगों को अपने अतराफ में। इसी साथ देखिए कुर्बानी करते हैं हम, कुर्बानी का जानवर जो हम लेकर आते हैं सारा का सारा हम खुद तो नहीं खा जाते ना, हम तो लोगों के साथ शेयर करते हैं अपने रिश्तेदारों के साथ, अपने घरों में आने वाले गरीबों के साथ, फिर अपने पड़ोसी रिश्तेदारों के साथ कि जो भी जरूरतमंद है वो आकर हमसे अपना हिस्सा ले जाए, है ना। तो ये कुर्बानी भी हम देखें लोगों को खिलाने के लिए कर रहे होते हैं, खुद भी खा रहे होते हैं लोगों को भी खिला रहे होते हैं। फिर आप देखें बेहतरीन हज किसको कहते हैं, बेहतरीन हज जो हजुल अबरार है वो किसको कहते हैं, जो दूसरों के साथ माफी का रवैया रखने वाला और दूसरों को खिलाने वाला हो, यानी कि ऐसा हज जो हजुल अबरार होगा जो नेक लोगों का हज कहलाएगा, जो नेकियों से भरा हुआ हज कहलाएगा, वो कौन सा होगा जिसमें हमने लोगों को माफ कर दिया हो। क्योंकि जाहिर सी बात इतना बड़े मजमे में इतने सारे लोग होते हैं, किसी का कभी पांव पड़ जाता है, कभी कोई आपको धक्का दे देता है, कभी कोई जो है वो आपका सामान उठा के नहीं जाता है गलती से अपनी अपना समझ के, या कभी चप्पल आपकी खो जाती है, कभी कुछ कभी कुछ, तो हम क्या लोगों को माफ करते रहते हैं, चलो कोई बात नहीं इट्स ओके, क्योंकि दिस इज नॉट द एंड ऑफ द वर्ल्ड कि आपको ये नहीं मिला तो सब कुछ खत्म हो गया, तो वो माफ करते रहते हैं। और इसके अलावा जो भी उनके पास होता है वो शेयर करते हैं। अब देखिए बहुत सारे लोग हज के सीजन में खाना भी बांट रहे होते हैं, मगर बहुत सारे लोग खाना लेने के लिए उनकी जो भीड़ में लगना और लाइंस में लगना और जाके खाना लेना और उसमें थकना, तो वो भी नहीं कर रहे होते। तो फिर आप जो लेकर आते हैं आप दूसरों के साथ शेयर कर लेते हैं, तो आपको भी किसी ने हिस्सा दिया, आपने भी किसी को अपना हिस्सा दे दिया, है ना। तो खाना खिलाना भी जो है वो इसी में फिर आ जाता है कि बेहतरीन हज वो है जिसमें लोग खाना खिलाते हैं। और आप देखें बाकायदा हज सीजन में बहुत लोग एहतमाम करते हैं, डेली कोई ना कोई खाना जो है वो ऑफर कर रहा होता है, कभी वहाँ की सऊदी गवर्नमेंट ऑफर कर रही होती, कभी कोई इंडिविजुअली लोग अपने तौर पे ऑफर कर रहे होते हैं, कोई खाना कोई पीना मुसलसल बांट रहा होता है। और कुछ लोगों की नज़र सिर्फ और सिर्फ बटे हुए खाने पर होती, कौन कहाँ क्या बांट रहा है, वो रिचुअल सबको छोड़ छाड़ कर खाने पीने के बटोरने में जो है लग जाते हैं, जो कि कहते हैं ना वो हज का असल मजा तो जाया हो जाता है क्योंकि वो ना खा सकते हैं ना इतना पी सकते हैं, उसे उठा उठा के ले चलते हैं और उसके बाद कहीं ना कहीं छोड़ देते हैं बिकॉज कि वो खाया नहीं जा सकता। हज का एक खुद एक अपना ही एक थकन वाला मौसम है, थकन वाला जो है वो रिचुअल है, जब हम बहुत थक जाते हैं तो खाया नहीं जाता ना फिर हमसे, तो फिर हम जो इतनी बस हवस में उठा लेते हैं कि ये भी खा लेंगे और वो भी खा लेंगे और नहीं खा सकते फिर, तो वो हमें खाना जाया भी नहीं करना चाहिए ना, इसलिए फिर वहां पर वही लें जितना हम खा सकते हो। फिर आप देखें कि अल्लाह ताला ने ईमान के साथ जो है ना मिस्कीन को और यतीम को इसी को खाना खिलाने को ईमान के साथ भी रख दिया है। और इसी के लिए आप देखें कुरान के अंदर सूरत आती है ना अलमाउन में, अरअइतल्लज़ी युकज़्ज़िबु बिद्दीन फ़ज़ालिकल्लज़ी यदुउ अल्यतीम वला यहुद्दु अला ताअमिल मिस्कीन, कि क्या तुमने नहीं देखा ऐसे शख्स को जो मिस्कीन को खाना नहीं खिलाता, जो यतीम को धक्के देता है,
तो अब देखिए इसका मतलब क्या है, हमारे ईमान का साथ एक हिस्सा भी बन गया कि खाना खिलाने वाले बने, हम लोगों को खाने से हटाने वाले ना बने। ठीक है, इसी तरह आप देखें कि अबू दरदा रज़ियल्लाहु अन्हु के बारे में आता है कि वो बाकायदा अपनी बीवी से ये दरख्वास्त किया करते थे, जब भी तुम खाना पकाओ थोड़ा सा शोरबा ज्यादा रखा करो। क्यों शोरबा ज्यादा रखा करो? कहते थे खाना खिलाना, खुसूसन मिस्कीन को खाना खिलाना जहन्नम से आजादी है, तो इसलिए मैं चाहता हूँ कि मेरे खाने में कोई ना कोई मिस्कीन शामिल हो और हम उसको भी पेट भर के खाना खिला दें, क्योंकि हमने शोरबा ज्यादा रखा है तो खाना हमें भी कम नहीं पड़ेगा। सुभान अल्लाह, देखिए ये होते हैं ना करने वाले लोग, तो तरीके सोचते हैं कि हम कैसे करेंगे। उसका मतलब क्या हो गया, अफजल आमाल में जब भूख मिटाना आता है, सतर ढांकना आता है, खुशी देना आता है, तो हम में से कोई ना कोई आज तो अपने लिए सिलेक्ट करे ना कि आज हम अपने लिए अफजल आमाल में से क्या ले सकते हैं। हम में से जो लोग किसी को खाना खिला के भूख मिटाना चाहते हैं वो उसको ले लें, कोई किसी को खुशी देने का काम कर सकता है तो वो कर ले, कोई किसी को कपड़े पहनाने का काम कर सकता है कि सी के पहना दिया, धो के पहना दिया, किसी भी तरह पहनाना होता है ना, या नया खरीद के पहना दिया, कुछ भी हो सकता है ना इसके अंदर। फिर हम देखें हम सब खवातीन हैं माशाल्लाह से अल्हम्दुलिल्लाह, और खवातीन की तादाद तो ज्यादा ही होगी ना जन्नत के अंदर, हमने तो ये पढ़ लिया अल्हम्दुलिल्लाह, तो जन्नत में ले जाने वाले काम भी तो सबसे ज्यादा खवातीन को ही करने हैं। और खवातीन क्या करती हैं फिर, इस खाना खिलाने की दौड़ में हिस्सा ले सकती हैं और अपने आप को जन्नत का अहल बना सकती हैं। और इसमें आप देखें ना कि भूखों को खाना खिलाना, घर में भी तो लोग भूखे होते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, है ना, तो उनको खाना खिलाना होता है, तो फिर आप देखें कि हम इन बेहतरीन और महबूब आमाल में से कुछ अपने लिए भी अपना हिस्सा डाल सकते हैं, दूसरों के लिए फायदेमंद बन सकते हैं। तो बाज़ूकत हम खाना पका करके बहुत थक रहे होते हैं, परेशान हो रहे होते हैं, या हम कहते हैं खाना खिलाने के बाद कोई हमारी तारीफ ही नहीं करता, कोई रिकग्नाइज ही नहीं करता कि हमने कुछ भी किया है, बकौल हस्बैंड्स के वो कहते हैं तुम करती ही क्या हो घर में, सारा काम तो मासियाँ कर जाती हैं, तुम्हारा क्या काम है। तो फिर हम जब इतनी सारी बातें सुनते हैं तो फिर हम कहते हैं कुछ भी कर लो ना, फायदा कुछ नहीं मिलने वाला है ना, कुछ भी कर लो, कोई तारीफ तो होने वाली नहीं, लोग कौन देखेंगे भी नहीं कि हम हैं भी वजूद में कि दुनिया में कि नहीं है, है ना। तो जहाँ इतनी सारी जब नेगेटिविटी आ रही होती है ना, वहीं पर सोचें कि आप ये काम किसके लिए कर रही थी, खाना पका के खिला रही थी किसके लिए, सिर्फ लोगों की तारीफ चाहने के लिए या अल्लाह की रजा चाहने के लिए। इंशाल्लाह अभी हम आगे अल्लाह में बात करने वाले हैं तारीफ पर बहुत सारी जबरदस्त किस्म की, तो थोड़ा सा होल्ड रख लीजिए यहाँ पे। ठीक है, आपने सुनने फरमा कि तुम्हें से बेहतरीन वो है जो खाना खिलाए, और कहते ना कि हर प्यासी जान को खिलाना सदका है, तो आप देखिए हर प्यासी उसमें जब इंसान भी आ जाते हैं, जानवर भी आ सकते हैं, परिंदे भी आ सकते हैं, आप परिंदों के लिए पानी रख देते हैं, परिंदों के लिए खाना रख देते हैं, या जानवरों को खाना पानी उनके लिए रख देते हैं, तो आप ये भी सदका का काम कर रहे होते हैं। क्योंकि अल्लाह कुरान पाक में क्या फरमाते हैं, फमई यामल मिसकाला ज़र्रतिन खैरन यरा, जो कोई जर्रे बराबर भी नेकी करेगा वो उसको पालेगा, यानी कोई भी जो आप काम कर रहे हैं वो वेस्ट तो नहीं जाएगा ना। इसी तरह आप देखें दूसरों को खाने की दावत देना, दूसरों को खाने के लिए बुलाना, ये भी बायस बरकत होती है, और सब मिलजुल कर खाना भी बरकत का बायस होता है। जैसे आप देखें दिन में तो कई दफा जब हम खाना खा रहे होते थे, नाश्ते कर रहे होते थे, हम अलग अलग खाते थे, कोई किसी वक्त उठ रहा है, कोई किसी वक्त नाश्ता और खाना खा रहा है, कोई किसी वक्त घर में दाखिल हो रहा है, उसके खाने का टाइम अलग है। मगर रमजान में खुसूसन आप देखते हैं कि हम सहर और अफ्तार एक वक्त में बैठ के कर रहे होते हैं, मिलजुल के कितनी बरकत हो जाती है, जितना पकाते हैं ना उसमें भी बरकत हो जाती है, वो भी बच रहा होता है, या बाज़ूकत वो भी ज्यादा हो जाता है कम से कम करते हुए भी, और आपको लगता है कि आज भी ज्यादा हो गया, आज भी इतना बच गया हमारे पास, तो वो बेसिकली बरकतें ही होती हैं, लिटरली भी वो बढ़ जाता है, और जो हम खा रहे होते हैं वो हमारी जिस्म और सेहत को भी बढ़ाने का बायस बन रहा होता है। तो इसी तरह से आप देखें कि बहुत सारे जो काम है ना जन्नत में ले जाने वाला, मतलब इससे टू वे फायदा कैसे होता है, यानी कि बाजू का वन वे फायदा तो हो रहा है ना, खिलाने वाला खिला रहा है, खाने वाला खा रहा है, खिलाने वाले को फायदा हो गया, मगर जो खा रहा था उसको क्या फायदा हुआ। तो आप देखें इससे क्या होता है कि जब हम खाना खिला रहे होते हैं दूसरों को, तो हमारा तज़किया नफ्स होता है, और जो खा रहा होता है उसकी भूख मिट रही होती है, उसको भी एहसास होता है कि कोई मेरे लिए अपने बहुत कीमती खाने में से अपना हिस्सा निकाल के मेरे लिए लेकर आ रहा है, उसका भी तज़किया नफ्स होता है फिर।
और जैसे आप देखते हैं ना कि बाज़ों का आप फकीर को या किसी मांगने वाले को दे रहे होते हैं हाथ में खाना या रोटी या कोई भी चीज जो आपने देनी होती है, तो फिर जब दे रहे होते हैं तो फिर क्या होता है उसके अंदर से भी तो बॉक्स निकल जाता है देने वालों के खिलाफ कि भाई देने वाले तो दे रहे हैं, ये तो अपने लिए नहीं छुपा के सिर्फ रख रहे हैं, ठीक है। और बाज़ों ये भी होता है कि जब आप खाना खिलाते हैं लोगों को तो ये दीन फैलाने का बाइस बन जाता है ना, कि लोग जो है वो खाना खा के खुशी महसूस करते हैं तो लोग आपसे मोहब्बत करते हैं, आपकी नेक्स्ट बात सुनने के लिए आ जाते हैं। फिर आप देखें कि जहन्नम से बचाने वाला अमल भी है ये, क्या खाना खिलाना, क्योंकि जहन्नम में जाने वाले क्या बोलेंगे कि वला नुतमुक मिस्किन, हम मिस्किनों को खाना नहीं खिलाते थे इसलिए तो जहन्नम में गए हैं, लम नको मिनल मुसल्लीन, हम तो नमाज नहीं अदा करते थे हम इसलिए जहन्नम में गए हैं। इसका मतलब है खाना ना खिलाना और नमाज ना पढ़ना भी जहन्नम में ले जाने वाला अमल है। और इसी के साथ आप देखें कि अल्लाह सुब्हान तआला क़यामत के दिन बंदे से पूछेंगे कि ऐ इब्ने आदम, मैं भूखा था तुमने मुझे खिलाया नहीं, मैं प्यासा था तुमने मुझे पिलाया नहीं, कपड़े की जरूरत थी मुझे तुमने पहनाया नहीं, मैं बीमार था तुमने इयादत नहीं की। तो बंदा कहेगा कि या अल्लाह आप तो राज़िक़ और रज़ाक हैं, आपको क्या ज़रूरत थी किसी को खिलाने की पहनाने की और आपकी इयादत करने की। तो कहेंगे अल्लाह ताला कि क्या मेरे फला बंदे को तुमने भूखा ना पाया था, प्यासा ना पाया था, या उसको जो है वो बगैर कपड़ों के बहना ना पाया था या बीमार ना पाया था, अगर तुम उसको खिलाते उसको पिलाते उसको तुम जो है वो कपड़े पहनाते या तुम उसकी इयादत करते तो तुम मुझे वहीं पाते। इसका मतलब क्या हुआ कि अल्लाह सुब्हान तआला हमारे इस अमल को डायरेक्टली खुद देख रहा होता है कि हम किस नियत से किसको क्या खिला पिला रहे हैं, ठीक है। फिर आप देखिए जहन्नम में ले जाने वाला एक और अमल भी है कि जरूरत से ज्यादा खाना हमारे पास हो और हम किसी को ऑफर ना करें, अकेले अकेले चुबा चुबा के खा लें और हम किसी को ना दें कि हमें किसी को और को खाना खिलाना है या हम दूसरों को बताएं ही ना। बाजू का आप देखिए सफर में जब हम होते हैं, सफर में हमें से हर एक के पास कुछ ना कुछ खाना जरूर होता है, मगर हम कोशिश कर रहे होते हैं कि हम छुपके खा लें, किसी के साथ शेयर ना करना पड़े हमें, जबकि आप देखें आपके पास कुछ भी शेयरिंग के लिए हो दूसरों के पास भी तो कुछ ना कुछ शेयरिंग के लिए होगा ना आपके लिए। तो जब मिल बैठ के खाते हैं तो खाना तो बरकत हो जाती है ना। जैसे आपको याद होगा कि हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब गज़वा खंदक में थे, खंदक खोदी जा रही थी, तो कितनी किल्लत थी ग़िज़ाई उस वक्त, उसके बावजूद भी जब कोई ऑफर करता था खाने की तो आप क्या फरमाते थे, सबको ले जाते थे दावत के, चलो भाई आज दावत है फला के घर पे, और 1000 लोग जो कि खंदक खोद रहे थे वो सारे के सारे दावत में शरीक होने के लिए पहुंच जाते थे, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना फिर मौजजा उनका जो अल्लाह ने उनको दिया था कि वो होता था कि वही हंडिया वही रोटी जो थी जो चंद लोगों के लिए काफी थी वो हजारों लोग खा लेते हैं उसको और फिर भी बच रहती है वो। या बाजू का मुट्ठी भर खजूर जो थी वो सिर्फ सिर्फ बिखेर दी जा रही थी उस पे चादर पे, और वो इतनी अल्लाह ने बरकत दे दी उसमें कि बाकायदा वो भर भर के गिर रही थी और लोग खा खा के खत्म नहीं हो पा रही थी। कुछ लोगों ने कहा कि हम खाना खाते हैं पर हमारा दिल भरता नहीं है, हमारी तबीयत सैर नहीं होती, तो आप सबने फरमाया कि तुम लोग अकेले अकेले खाते होगे, मतलब शेयरिंग नहीं करते होगे, इसलिए खा के भी तबीयत सैर नहीं होती, खा कर भी दिल भरता नहीं है, कितना तो नफ्स का एक नदीदापन बाकी रहता है। तो आप सल्लम ने क्या फरमाया, तुम लोग मिल के खाया करो, शेयर किया करो, और उससे क्या होगा तबीयत भी सहर हो जाएगी और फिर तुम्हारी भूख भी खत्म हो जाएगी। सुभान अल्लाह। तो अब देखिए ये तो हमारे अंबिया की सुन्नत भी है, हमारे सहाबा कराम की भी सुन्नत है उसके बाद कि वो खुद भी खाते थे दूसरों को भी खिलाने वाले थे, और हमारी उम्मातुल मोमिनीन की भी सुन्नत नजर आती है हमें कि वो खुद भी खाती थी और दूसरों के साथ उनको शेयर भी करवाती थी। फिर सलफ़े सालेहीन का भी यही रवैया हमें मिलता है कि वो जो है वो सबके साथ शेयर